आज हम बनाएंगे ग्रीन चिकन। हरी मिर्ची, कोतमीर, कड़ी पत्ता, खोपरा, बादाम। हम इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। फूड कलर, नींबू, नमक, ब्लैक पेपर डाल के इससे कॉर्नफ्लावर डाल के अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे गर्म ऑयल में फ्राई करेंगे। हमें अच्छी तरह से इन्हें क्रिस्पी ब्राउन करना है, अच्छी तरह से हमें इन्हें तलना है। जब अच्छी तरह से दोनों तरफ से फ्राई हो जाए तब हमें इन्हें एक प्लेट में निकाल लेना है। प्लेट में निकालने के बाद हम इसी ऑयल में खड़े गरम मसाले डालेंगे, कड़ी लीव्स डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे भूनने के बाद जो हमने मसाला पीस कर रखा है वो मसाला इसमें हम डाल देंगे। थोड़ा सॉल्ट, हल्दी, धनिया अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसके अंदर थोड़ी कसूरी मेथी डालकर हमारे जो फ्राई किए हुए चिकन है वो ऐड कर देंगे। थोड़ी देर हम इसे थोड़ा पानी डालकर पकाएंगे। ये